सैमसंग ने गैलेक्सी S10 सीरीज़ के बाद गैलेक्सी S20 सीरीज़ के स्मार्टफोन्स नए फीचर्स के साथ मुतारिफ करवा दिए हैं। ज़राए के मुताबिक एक इवेंट के दौरान जिसका इनेकाद सांस फ्रांसिस्को में किया गया था, उसमें सैमसंग ने नए फीचर्स और डिज़ाइन के साथ अपनी गैलेक्सी सीरीज़ के S20, S20 प्लस और S20 अल्ट्रा स्मार्टफोन मुतारिफ करवाते हुए दावा किया कि हमने इस सीरीज़ को फीचर्स के लिहाज से पहले से ज़्यादा बेहतर बनाया है। सैमसंग की जानिब से मुतारिफ करवाया गया गैलेक्सी S20 अल्ट्रा सैमसंग का पहला फ़ोन है जिसमें 108 मेगापिक्सल का कैमरा नस्ब किया गया है। जी हाँ, 108 मेगापिक्सल का इसमें कैमरा नस्ब किया गया है। मज़ीद ये कि सैमसंग की जानिब से मुतारिफ कराए गए तीनों मोबाइल फ़ोन फीचर्स के लिहाज से मुख्तलिफ हैं। तीनों में वायरलेस चार्जिंग के साथ साथ रिवर्स वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट का ऑप्शन भी मौजूद है, जबकि फिंगरप्रिंट सेंसर स्क्रीन के अंदर नस्ब किया गया है। गैलेक्सी S20 इस फ़ोन में 6.2 इंच का क्वाड HD प्लस और LD डिस्प्ले नस्ब किया गया है, जिसके अलावा इस फ़ोन में 5G सपोर्ट, स्नैपड्रैगन 865 या एक्सपेंस 990, 12 GB रैम के साथ 128 GB स्टोरेज दी गई है, जबकि इसमें मेमोरी कार्ड का ऑप्शन भी मौजूद है। 4000 mAh की बैटरी 25 वॉट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ है, जबकि इसमें एंड्रॉयड 10 ऑपरेटिंग सिस्टम दिया गया है। मज़ीद यह कि इसकी बैक पर 3 कैमरे मौजूद हैं, जिनमें से एक 12 मेगापिक्सल वाइड कैमरा f1.8 ऑपरेचर के साथ, दूसरा 12 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड f2.2 ऑपरेचर के साथ और तीसरा 64 मेगापिक्सल टेलीफोटो लेंस f2.0 ऑपरेचर के साथ है, जिसकी मदद से यह फ़ोन बैक वक्त वीडियोस और 10 तस्वीर खींच सकता है। अब मैं आपको बताऊंगा S20 प्लस के बारे में। इस मॉडल में 7 इंच का LED डिस्प्ले नस्ब किया गया है, जिसमें 12 GB रैम के साथ 128 GB और 256 GB स्टोरेज के साथ ऑप्शन दिए गए हैं, जबकि इसमें मेमोरी कार्ड डाला जा सकता है। स्नैपड्रैगन 865 प्रोसेसर और 4500 mAh बैटरी के साथ 25 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ है, जबकि इस फ़ोन के बैक पर 4 कैमरे नस्ब हैं, जिसमें 12 मेगापिक्सल वाइड कैमरा f1.8 ऑपरेचर के साथ, 64 मेगापिक्सल टेलीफोटो कैमरा f2.0 ऑपरेचर के साथ, 12 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड कैमरा f2.2 ऑपरेचर के साथ और 0.3 मेगापिक्सल TOF 3D कैमरे में शामिल है। अब मैं आपको बताता हूँ गैलेक्सी S20 अल्ट्रा के बारे में। जी, बुनियादी तौर पर तीनों मोबाइल्स में से फ़ीचर के लिहाज से सबसे बेहतरीन ये फ़ोन है, जिसमें 6.9 इंच LED क्वाड HD प्लस नस्ब डिस्प्ले है, जबकि इस फ़ोन में स्नैपड्रैगन 865 या एक्सनोविस 990 प्रोसेसर है। 12 से 16 GB रैम के साथ 128 GB, 256 GB और 512 GB स्टोरेज ऑप्शन मौजूद है। यहाँ तक कि ये दुनिया का वाहिद ऐसा स्मार्टफोन है जिसमें 16 GB की रैम दी गई है। मज़ीद ये है कि 5000 mAh बैटरी 45 वॉट फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट के साथ मौजूद है और कंपनी के मुताबिक ये 0 से 100% तक 74 मिनट में चार्ज हो सकता है। कैमरों के लिहाज से इसकी बैक पर 4 कैमरों का सेट मौजूद है और 108 मेगापिक्सल वाइड कैमरा f1.8 ऑपरेचर के साथ दिया गया है। इसके अलावा 48 मेगापिक्सल टेलीफोटो कैमरा f3.6 ऑपरेचर के साथ, 12 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड कैमरा f2.2 ऑपरेचर के साथ और 0.3 मेगापिक्सल TOF 3D कैमरा दिया गया है। जहां क्वालिटी और फीचर्स के लिहाज से ये फ़ोन एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, वहीं कीमत में भी फ़र्क मौजूद है। S20 की कीमत 1,54,000 रुपये से ज़ायद है, S20 प्लस 1,85,000 रुपये से ज़ायद और S20 अल्ट्रा की कीमत 2,16,000 रुपये से ज़ायद से शुरू होगी। सैमसंग की जानिब से मुतारिफ करदा ये मोबाइल फ़ोन 6 मार्च से सार्फिन के लिए मार्केट में दस्तयाब होंगे। यकीनन आपको मेरी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें।